श्रवणा बहन, ओम शांति, ओम शांति, ओम वेलकम शांति। वेलकम, थैंक यू आर मोस्ट वेलकम। दिस इज बड़ोदरा फैमिली, ओके, एंड दिस इज वैशाली बहन। वैशाली बहन इज गोइंग टू ट्रांसलेट योर क्लास टुडे। दिस इज ट्रांसलेटर फॉर यू, ओके। एंड वंडरफुल। And please let me introduce Dr. Jain Bhai. This is Dr. Jain Bhai. Jain Bhai and Champa Ben both are instrument teacher for this Karani Bagh Center. They are Yugal, and Sakar Brahma Baba permitted him for their holy marriage. Okay. So this is unique center because there is only one center in Gujarat which is run by Yugal. Okay. So and sister, I have heard lot about you, about your goodness, about your kindness, okay, from many souls. So this is great opportunity not only for me but for all Vadodara family that we are going to listen to your wonderful experience today evening. So again and again, you are most welcome, and I would like to play something for you. Just welcome. Welcome, welcome, hearty welcome, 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 hearty welcome. आप वेलकम करें। ओम शांति, वेलकम। थैंक यू, हाउ, थैंक यू। वैशाली बेना, सिस्टर शरोना, वैशाली बेन इज फ्रॉम कैलिफोर्निया, अनुभूति, ओके। सो सिस्टर प्लीज स्टार्ट नाउ शेयरिंग योर एक्सपीरियंस एंड वैशाली बेन विल ट्रांसलेट फॉर यू। Thank you. I have been looking forward to this meeting for many days. मैं इस मीटिंग के लिए बहुत दिन से इंतजार कर रही थी। You may think that you are inviting me into your center, but I'm telling you, I feel like I'm inviting you into Israel. आपको लगता होगा कि आप हमें अपने सेंटर पर इनवाइट कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं आपको इसराइल में इनवाइट कर रही हूँ। So I also have flowers for you. तो मेरे पास भी आपके लिए बहुत सुंदर फूल हैं। For our dada and for the whole family. दादाजी के लिए, मैं जयंत भाई जी के लिए, मिनेश भाई जी के लिए और सारे परिवार के लिए। These are very special flowers. They are in the neighborhood. We just pick from the neighborhood. ये बहुत ही स्पेशल फूल है। हम सिर्फ ये हमारे जो आस पड़ोस में है वहां से ही ये पिक कर सकते हैं, ले सकते हैं। They are very popular in Israel. They're all over and they give a beautiful fragrance. ये सारे इज़राइल में बहुत ही जगह पे पाए जाते हैं और इनकी खुशबू बहुत सुंदर है। So, I think I'm so excited about this meeting because definitely this would be the most important thing right now. Anything we can do to really make real this connection we have between us. ये मीटिंग जो है बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि ये इसलिए स्पेशल है कि मैं कुछ भी, अगर हम कुछ भी कर पाए जिससे कि हम ब्राह्मण परिवार के बीच में एक संबंध बना रहे, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सेवा है आज के समय में। It's like who could imagine the reality of our spiritual connection? It's not a blood connection, it's a spiritual connection. ये तो जैसे ऐसे लगता है कि जैसे ये खून का रिश्ता नहीं है, लेकिन ये हमारा रूहानी रिश्ता है। And we need practice experiencing that connection. और इस कनेक्शन को, इस संबंध को महसूस करने के लिए हमें उसका बार बार प्रयत्न करना पड़े, प्रयास करना पड़े, प्रैक्टिस करनी पड़े। Here,
the lockdown, the corona, Zoom technology has made it possible to be practicing on a scale we wouldn't have imagined. इसने इतने बड़े पैमाने पे ये कोरोना ने जूम टेक्नोलॉजी ने इस बड़े पैमाने पे ये सब कुछ जो है वो हमारे लिए पॉसिबल बना दिया है कि जो हम विचार भी नहीं कर सकते. So really this is very very wonderful. I'm very very happy to be with you like this and thank you so much for your invitation. तो ये सचमुच ये बहुत ही सुंदर तक मिली है हमें और मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने साथ जुड़ने के लिए इनवाइट किया. So I will share my experience. तो अब मैं अपना अनुभव आपको सुनाती हूँ. First of all, how did I come into Gyan? सबसे पहले तो मैं ज्ञान में कैसे आई. I was seeking. मैं ढूंढ रही थी. I didn't know it, but I couldn't find any kind of happiness. I couldn't find any kind of meaning for life, even as a teenager and a young adult. मुझे ये पता नहीं था कि मैं ढूंढ रही हूँ, लेकिन मुझे किसी भी बात में खुशी की महसूसता नहीं हो रही थी. मैं बहुत ही टीनेज में थी, माना लाइक यू नो इन जब 10 साल से 20 साल की उम्र की होते हैं तो उसे टीनेज कहा जाता है. तो टीनेज के अंदर मैं कुछ जिंदगी का अर्थ ढूंढ रही थी. In particular, I think what I had understood was I didn't have the happiness everyone else seemed to have and I didn't feel belonging anywhere. मुझे कहीं भी अपनेपन का महसूसता नहीं होती थी और मुझे जैसे दुनिया में लोगों को मैं देखती थी उनके अंदर खुशी देखती थी तो मुझे वैसी खुशी अंदर महसूस नहीं होती थी और ना ही किसी से मुझे अपनापन महसूस होता था. And I started traveling at a very young age. I started traveling and at one point I was even traveling to India before I started my Brahmin life. तो मैंने इसलिए फिर वो ढूंढने के लिए मैंने दुनिया में घूमना शुरू किया. जब मैं बहुत छोटी थी, छोटी उम्र से ही मैंने जब 10 मतलब छोटी उम्र में ही मैंने ट्रैवलिंग करना शुरू किया और जब मैं ज्ञान में नहीं थी, ब्राह्मण नहीं बनी थी, उससे पहले भी मैं भारत आ चुकी थी. And that was almost 40, no, it was almost like 50 years ago. And yeah, about 45 years. और ये बात मैं कर रही हूँ 50 साल पहले की. And what really touched me in my first visit to India was the eyes of the people. I felt that they knew something and they had something that I didn't have. तो जब मैं भारत आई तो जिस बात ने मुझे छुआ वो बात वो थी कि वहां के लोगों की आंखें, उनकी आंखों को देखकर मुझे ये महसूस होता था कि इनके पास वो है जो मेरे पास नहीं है. So I promised myself that I would come back to India because I was with friends and so I thought I would come back to India alone so I could do what I wanted to do. And when I returned back, I was living in France at the time. So when I returned back to France, I promised myself that I would do something like meditation in the meantime to prepare for my next visit to India. तो जब मैं पहली बार इंडिया गई थी तब मैं अपने दोस्तों के साथ गई थी, लेकिन उस भूमि ने मुझे यह महसूस किया कि मुझे यह महसूस हुआ कि मुझे वापस आना है और जब मैं वापस आऊंगी तो मैं अकेली आना चाहती हूँ. फिर उस वक्त मैं फिर वापस अपने देश गई. उस वक्त मैं फ्रांस में रहती थी और फ्रांस में आकर जब तक मैं अगली बार भारत जाऊं उसके पहले मैंने मेडिटेशन करना और सीखना शुरू किया. And just in front of my house was a small alleyway with an Indian restaurant and in that restaurant was a poster for Brahma Kumari's Raja Yoga. तो वो जो जिस अपार्टमेंट में मैं रहती थी उस अपार्टमेंट के सामने एक एक हिंदुस्तानी की होटल थी, रेस्टोरेंट थी और उस रेस्टोरेंट के बाहर एक पोस्टर लगा होता था और वो जो पोस्टर लगा हुआ था वो छोटा सा पोस्टर जो था वो था ब्रह्मा कुमारी का पोस्टर. So I called and two times I made an appointment
And each time I went, no one was there. No one opened the door. So man, तो वो उस जो उस पोस्टर पे जो फोन नंबर था मैंने फोन किया दो बार मैंने अपॉइंटमेंट लिया और उस स्थान पर मैं गई और मैंने जब डोरबेल बजाया तो मुझे वहां पे दो बार डोरबेल में कोई नहीं था मुझे कोई नहीं मिला किसी ने दरवाजा नहीं खोला सो afterwards again I got a phone call from the center apologizing and really begging me to come one more time and for sure everything would be all right तो फिर उसके बाद मुझे सेंटर से मुझे खुद सेंटर से फोन आया और उन्होंने बहुत ही दिलगिरी व्यक्त की उन्होंने सॉरी कहा और उन्होंने कहा अब ऐसा नहीं होगा आप जरूर जरूर यहाँ पर आए दूसरी बार आपको वो अनुभव नहीं होगा एंड सो द थर्ड टाइम आई डिड गो अ ब्रदर ओपन द डोर एंड ही वाज टू बी माय टीचर और फिर मैं तीसरी बार गई और एक भाई ने जो जिन्होंने दरवाजा खोला वो मेरे जो है वो आध्यात्मिक टीचर बने I didn't know much about meditation or spirituality and so it was important that he opened the door because he had a tie he had a suit he looked like a normal person So, ये मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए था क्योंकि मुझे मेडिटेशन के बारे में या आध्यात्मिक के बारे में कुछ नहीं पता था और जिस इंसान ने दरवाजा खोला उसने टाई पहना था उसने कोट पहना था एक जैसे कि एक नॉर्मल इंसान होता है वैसा इंसान मुझे दिखा तो मुझे अच्छा फील हुआ Yeah. After time, I came to know who would have been my teacher the first two times. And those teachers would never have worked for me because they were more like hippie. If I would have seen that, I would have gone. तो पहली दो बार जब मुझे ये फिर पीछे से मुझे ये समझ में आया कि जब मैं पहली दो बार वहां पर गई और मुझे जो टीचर मिलने वाले थे अच्छा हुआ वो मुझे नहीं मिले क्योंकि वो टीचर जो थे उनका जो शरीर का जो लुक था जो दिखते थे वो ऐसे दिखते थे कि जैसे कोई हिप्पी हो तो वो अगर मेरे टीचर होते तो मैं कभी ज्ञान में नहीं आती So, Baba's hand was in there. The lesson started, I enjoyed it very much, but I wasn't having any experiences. तो फिर उस टीचर ने मुझे सिखाना तो शुरू किया और मैं एंजॉय भी कर रही थी मैं खुश थी कि मैं Yes, sister, you go ahead. I can hear you. Yeah, okay, because it froze. Okay, so everyone encouraged me to go to London. I was living in France, taking the course in France, and they kept encouraging me, go to London, there are seniors there, you'll have some experiences. So I did go. तो मैं फ्रांस में रहती थी और वहां पर जो भी आते थे सेंटर में आते थे उन्होंने सबने मुझे एनकरेज किया मुझे प्रोत्साहन दिया कि आप लंदन में जाओ क्योंकि लंदन में जो है सीनियर्स होते हैं वो आपको अच्छी पालना देंगे तो आप लंदन जाओ और मैं आखिर में लंदन गई एंड आई हैड एक्सपीरियंस और मुझे लंदन में अनुभव हुआ The arrogance of the intellect was such in this soul that I didn't believe in God and I didn't want to hear about God. I love the information about the soul, but God I had a lot of problems with. तो ये इस आत्मा का आप देह अभिमान देखिए कि ये मतलब जो सिस्टर है वो अपने बारे में कह रही है कि मुझ आत्मा में इतना देह अभिमान था कि मैं भगवान इस शब्द को नहीं मानती थी मुझे भगवान के शब्द से बहुत ही प्रॉब्लम था आत्मा से ओके मैं आत्मा से ठीक है आत्मा को मैं मानती थी लेकिन भगवान ये शब्द से मुझे मैं बिलीव नहीं करती थी मानती नहीं थी so, I was sitting way in the back of the meditation room in London. With Sudesh Devi way up in the front, and the morning session was over, and each one was supposed to go up and get Toli from Didi. तो मैं लंदन में जब गई तो मैं जो मेडिटेशन हॉल है जो मेन उनका जो
क्लासरूम है उसके सब एकदम पीछे बैठी हुई थी और सामने जो है वो सुदेश दीदी क्लास सुदेश दीदी करा रहे थे। और उस समय फिर क्लास खत्म हो चुका था और फिर हमारा टर्न था क्योंकि वो विधि थी कि हमें ऊपर जाके सुदेश दीदी से टोली लेनी है। There were about 80 people. Each one of them had gone up, taken the toli, but I was way in the back and I couldn't move. तो ये 80 लोग थे, करीब क्लास में 80 लोग थे, वो लोग सभी ऊपर गए, उन्होंने टोली ली, लेकिन मैं जो थी वो वहां से मैं हिल नहीं पाई। I felt the reality of how I was not the body. I was very aware that the body was billions of molecules and cells, and I was separate, and I didn't know how to get up and hold on to them all. तो ये जो जब मैं वहां से हिल नहीं पाई क्योंकि मुझे अशरीरी अवस्था का अनुभव हुआ, मुझे ये ज्ञान था कि मैं शरीर में हूँ, लेकिन जैसे शरीर जो है वो असंख्य अखंड आकाश तत्वों से बना हुआ हो जो मुझे खींच रहा है, मुझे पता है कि मैं अवेयर हूँ कि ये शरीर है, लेकिन बस मैं वहां से हिल नहीं पाई क्योंकि मुझे बहुत ही गहरा आत्मिक स्थिति का अनुभव हुआ। My teacher who had come with me was sitting way at the front and he kept motioning to me, get up, take your toli. But I really couldn't move. I couldn't remember how you did that, how you moved and held all your molecules together. तो उन्हें ऐसा अनुभव हुआ कि जैसे कि एक विश्व का तत्व होता है, जो उनका कहने का भाव है, एक विश्व तत्व होता है जिसके अंदर बहुत चुंबकीय आकर्षण होता है। उस चुंबकीय आकर्षण के अंदर जैसे वो खुद उसका उनका अस्तित्व वो बन चुका था, तो वो जो उनके सामने जो टीचर थे, उन टीचर ने उसे कहा कि तुम जाओ, खड़ी हो जाओ, जाके आप टोली लो। लेकिन उन्हें ये एहसास नहीं था कि उन्हें ये समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं कैसे इस चुंबकीय इतने आकर्षित वो जो जगह बन गई थी, जो स्पेस बन गई थी, उसमें से मैं कैसे खड़ी हूं और वहां पर जाऊं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था। But everyone else, it was my turn to go up. Sudesh Didi looked like she was way at the end of a tunnel and that it was very far away. But slowly, slowly, I got up, slowly, slowly, holding all my molecules. Very slowly, I made it to the end of the tunnel, the front of the room. तो उन्हें ऐसे महसूस हुआ कि वो eventually, मतलब आखिर में वो खड़े तो हुए, लेकिन उन्हें ऐसे महसूस हो रहा था कि जो सुदेश बहन, जो जैसे एक टनल होता है, एक पाइप होता है बहुत बड़ा, जैसे वाटर का पाइप होता है ना, उसे ये लोग टनल कहते हैं, या क्या कहते हैं, पासवे, क्या कहते हैं, जहां पे जिसमें से ट्रेन जाती है और अंधेरा होता है, उसे क्या कहते हैं, टनल ही कहते हैं। तो उन्हें वो टनल महसूस हुआ और उस जैसे कि वो टनल में से उस बहुत दूर जो है वो सुदेश बहन है, बहुत, और वो उनसे बहुत दूर है, लेकिन इवेंचुअली आखिर में वो खड़े हुए और अपने उस चुंबकीय तत्व को वो लेकर खड़े हुए और जैसे कि उस गहरी गुफा में से वो जैसे पसार हो रहे हैं और इवेंचुअली वो आखिर में वो सुदेश जी के पास पहुंचे। As I got closer, I started shaking all over. Can you sister repeat? Sorry, I didn't get it. As I got close to her, I started shaking. My whole body started shaking. और जैसे ही वो सुदेश बहन के करीब गए तो उनका पूरा शरीर जो है वो एकदम ही हिलने लगा, जैसे उनके अंदर ध्रुजारी आ गई। And then, और उसके बाद बाबा took over. और उसके बाद बाबा ने मुझे खींच लिया, मेरी डोर खींच ली। It was like a force came out of Sudesh Didi's forehead.
जैसे कि बहुत बहुत शक्तिशाली फोर्स जो है वो सुदेश दीदी के मस्तक से निकल रहा था एंड जस्ट ग्रैब मी द सॉल और जस्ट मुझ आत्मा को उसने खींच लिया अप ऊपर की ओर एंड बियॉन्ड और ऊपर माना सब चीजों से पार सबसे पार आकर totally lost in a world of love. मैं एक प्यार की दुनिया के अंदर सचमुच खो गई. Red ocean of love. लाल प्रकाश का प्यार का सागर. I who didn't believe in God. मैंने कभी भगवान को नहीं माना. He had to break through that arrogance and literally take me home. मैंने कभी भगवान को नहीं माना लेकिन भगवान को ये सारा जो मेरा देह अभिमान था उसे तोड़ देना पड़ा और उसके तोड़ कर जैसे उसने मुझे खींच लिया अपनी ओर. So in one second, I knew that love and happiness did exist. और एक ही सेकंड में मुझे ये अनुभव हो चुका था ये अनुभूति हो चुकी थी कि प्यार और खुशी जरूर अस्तित्व में है that God exists. और परमात्मा भी है that he is the source of everything, love, happiness, meaning. और परमात्मा ही इस सभी का सोर्स है सभी का सोर्स इज सभी का सूत्र है जिसमें परमात्मा के अंदर ही प्यार जीवन का अर्थ और खुशी समाई हुई है. एंड आई गॉट सो इंटॉक्सिकेटेड और मैं इतने नशे में हो गई. From that point on, I went around asking anybody wearing white, okay, who are you? What do you do? What do you don't do? I want to be like you. उसके बाद मैंने जो भी सफेद कपड़ों में थे उनको पूछना शुरू कर दिया कि आप कौन हो कहाँ से हो क्या करते हो मुझे आपके जैसा बनना है. Complete faith restored. मुझ में सचमुच परमात्मा के अंदर सच्चा विश्वास बैठ गया था. I remember every second of that experience as if it happened yesterday. मुझे उस अनुभव का हर एक पल आज भी याद है. मुझे ऐसा लगता है कि ये जस्ट मुझे कल ही अनुभव हुआ था. जैसे ये कल की बात है. So now it's almost 40 years. अब करीबन 40 साल हो चुके हैं. And I can share with you how I'm working to completely replace the limited reality with that unlimited reality. और अब मैं आपको ये अनुभव सुनाना चाहूंगी कि जो बेहद का परिवार है उस बेहद के परिवार से अलग ये बहुत ही छोटा और बहुत ही हद की हद के क्षेत्र में आज मैं हूँ और मैं कैसे सेवाएं करती हूँ. Because I really do feel that the essence of body consciousness is this arrogance of the intellect. अगर कहा जाए तो अगर सार में कहा जाए तो ये जो हमारा देह अभिमान है उसका सारा मदार जो है वो हमारे बुद्धि के अभिमान के ऊपर है. So I see that I'm working with probably about four aspects of gyan at this point. तो आज के समय में मैं चार बातों पर ज्ञान की चार बातों पर काफी महत्व देती हूँ. First, honesty. पहली बात कि हमें honest होना चाहिए हमें वफादार रहना है. You know, for example, it is forbidden, really forbidden, to look
at another Brahmin, let alone any human, as lesser than me. ये सबसे पहली बात कि ये गुनाह है कि आप किसी भी दूसरे दुनिया के लोगों को तो भूल जाओ, लेकिन किसी भी ब्राह्मण आत्मा को आप अपने से नीचा देखो. And yet we do that. और फिर भी हम लोग ये करते हैं. It could be very subtle. ये बहुत सूक्ष्म होता है. But we use each other. We're comparing ourselves in order to give ourselves value. तो हम क्या करते हैं कि हम दूसरों से अपनी तुलना करते हैं. और ये तुलना करके हम अपनी और ये तुलना इसलिए करते हैं क्योंकि हम ये फील करना चाहते हैं कि हम श्रेष्ठ ब्राह्मण हैं. Or we judge others. और फिर उस वजह से हम दूसरों को तुलना करके फिर हम उसे उनकी उनको उस दृष्टिकोण से देखते हैं कि जैसे जज करना. जज करना माना हम उनके जज करना मीन्स लाइक अगर आप किसी को ऐसे कहते हैं कि नहीं आप ये ठीक है ये ठीक नहीं करते हैं तो हम उनको लेबल लगा देते हैं तो उसे कहा जाता है जज करना. तो हम दूसरी ब्राह्मण आत्माओं को जज करते हैं. We say this one is not sensible. This one is foolish. You're doing this. और हम कई बार कहते हैं कि ये ब्राह्मण आत्मा के अंदर तो बुद्धि ही नहीं है, इसके अंदर तो कोई सेंस ही नहीं है. तो ऐसी बातें भी हम अपने सूक्ष्म मन से और मुख से करते हैं. And like this, we actually dismiss someone that God has selected for this divine gathering. So ऐसा करने से हम क्या करते हैं कि जिस आत्मा को भगवान ने चुना है उस आत्मा को हम रिजेक्ट कर देते हैं. Honesty, so that I see that I'm still doing this. और मुझे और ऑनेस्टी माना क्या कि अपने आप को मैं चेक करती हूँ कि मैं अभी भी ये करती हूँ. Honesty, so that the vision can become like the vision that daddies have on all of us. क्योंकि दृष्टि इस ऑनेस्टी से क्या होगा कि हमारी दृष्टि बदल जाएगी और हम उस दृष्टि से सभी ब्राह्मण आत्माओं को देखेंगे जिस दृष्टि से दादी हम सभी को देखती थी. Commenting, criticizing, correcting, there's no space for that anymore. दूसरों के ऊपर कमेंट मारना, उनके ऊपर टीका टिप्पणी करना, कंपेयर करना, उनको उनको लोगों को सुधारना, दूसरे ब्राह्मणों को सुधारना, अभी ये बातों के लिए हमारे पास समय नहीं है. We point to another, we're still blaming others or the situation. हम दूसरों की तरफ उंगली उठाते हैं, उनके उन्हें ब्लेम करते हैं, उन्हें एक आप गुनेगार हो वैसा बताते हैं. तो उस आत्मा वो आत्मा की स्थिति जो है वो नीचे हो जाती है वो और हम अभी भी वो कर रहे हैं. Honesty tells me there's a space inside me which is ready to have a problem with anything and anyone. Honesty माना कि मेरे अंदर मेरी अंतरात्मा के अंदर सभी आत्माओं के लिए जगह हो कि मैं किसी भी आत्मा को न रिजेक्ट करूं न कभी उनको उन्हें हर्ट करूं माना उनको कभी दुख किसी भी आत्मा को दुख देने की जो है भावना मेरे में ना हो. So honesty tells me that's the problem, that space inside me which is always ready to comment, criticize, correct. Honesty ये बात मुझे बार बार एहसास दिलाती है कि तुम्हारे अंदर कोई एक जगह पे ऐसी बात छुपी हुई है जो कि मैं बाहर की तरफ देखती हूँ और दूसरों को कमेंट करती हूँ, उनको उनकी टीका टिप्पणी करती हूँ, उनके लिए आलोचना करती हूँ. वो जगह मेरे अंदर है, उसका एहसास मुझे होना, ये है ऑनेस्टी. The problem and my responsibility is to dissolve that space. और वहाँ वो ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और मेरी जवाबदारी है कि वो जिस जगह पे ये सब बातें हैं उसको मैं धीरे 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 उसका अस्तित्व खत्म कर दूँ.
And within this honesty, I've noticed that if I'm still looking at another with an ordinary vision, it would be because I haven't realized how good I am. जब मैं दूसरों को एक साधारण दृष्टि से देखती हूँ तो उस ऑनेस्टी से मुझे ये भी महसूस होना शुरू हो जाता है कि वो दूसरों को मैं साधारण इसलिए देखती हूँ क्योंकि मैंने अभी तक अपने मूल्य को नहीं समझा है, अपनी स्थिति को, अपनी श्रेष्ठता को नहीं देखा. What are karma? ये कैसे कर्म के बंधन है? They're created from needing and taking from each other. और उस कर्म बंधन से हम हमेशा दूसरों से लेना चाहते हैं, दूसरों से अपेक्षाएं रखते हैं. About a year ago, Baba gave such a wonderful formula for finishing all karmic accounts. He said, "This formula cuts karmic accounts like a scissors." तो कुछ साल पहले बाबा ने बहुत बहुत अच्छा सूत्र बताया कि किस तरह से हम अपने कर्म बंधन को काट सकते हैं. बाबा ने बताया अगर इस सूत्र को आप यूज करेंगे तो जैसे कैंची होती है, कैसे कैंची काट देती है, इसी तरह से आपके कर्म बंधन भी कट जाएंगे. So what is that formula which will free us, cut the karmic bondage like a scissors? What's the formula? तो कौन सा वो सूत्र है, कौन सा वो फॉर्मूला है जिससे वो हमारे कर्म बंधन कट जाएंगे, वो आपसे पूछ रहे हैं. I am good. The father is good. Drama is good. Everything is good. That's the formula. तो सूत्र जो है वो बहुत ही आसान है. मैं अच्छी हूँ, बाबा अच्छे हैं और ड्रामा भी बहुत अच्छा है और यही सूत्र है. So mostly we come to believe that the drama is good. Mostly माना बहुत करके हम ये मानते हैं कि ड्रामा कल्याणकारी है. And very quickly the father is good. और बहुत जल्दी हम ये भी मान लेते हैं कि बाबा भी बहुत अच्छा है, भगवान परमात्मा भी, पिता भी अच्छा है. But honestly, 90% of the work is in convincing myself that I'm good. Oh, wonderful sister. So, बहन कहते हैं कि 90% ऐसी बात होती है कि हमें ड्रामा में निश्चय हो जाता है, बाबा में निश्चय हो जाता है, लेकिन मैं अच्छी हूँ इस बात में मुझे बहुत अपने आप को समझाने में समय जाता है कि 90% मैं ये मानती नहीं हूँ कि मैं बहुत बहुत अच्छी हूँ. I came from a world of perfection, and then for 2,500 years I watched myself fail perfection. 2500 वर्ष माना सतयुग और त्रेता में हम एक सुरक्षित दुनिया का एक हिस्सा थे. फिर 2500 साल के बाद मैं उस सुरक्षा को मैं खो चुकी थी. तो मैं ऐसी स्थिति में थी जहां पे मुझे एक सिक्योरिटी फील ही नहीं होती थी, मुझे सुरक्षा महसूस नहीं हो रही थी. How did I feel about myself? As lifetime after lifetime, I watched myself less and less able to be perfect. How did I feel about myself? जैसे जैसे समय बीतता गया द्वापर युग के बाद, दीदी कहती है कि मैंने हमेशा अपने आप को इस दृष्टि से देखा कि मैं जैसे समय बीतता जा रहा है, मेरी परफेक्शन की स्टेज भी उसी के साथ कम होती जा रही है. और जब मैं अपने आप को कम होती हुई महसूस करती हूँ, आप सोचो कि कैसा महसूस होता है आत्मा को. This is why it's so hard to live now as soul. This is why it's so hard to come in and keep soul consciousness. और इस क्योंकि हमने अपने आप को एक हीनता की भाव से देखा है, तो इतने जन्मों की हीनता से भाव के देखने की वजह से इतनी मुश्किल होती है. जब परमात्मा हमें कहता है कि तुम आत्मा हो, तो उस आत्मिक स्थिति में स्थित होने में इसीलिए हमें मेहनत लगती है. Because what does it mean to be a soul?
बिकॉज ये क्योंकि क्या एक आत्मिक स्थिति का अनुभव करना माना क्या है, उसका अर्थ क्या है, आत्मा समझना उसका अर्थ क्या है? It's not just that I'm tiny and eternal. ये सिर्फ एक ग्रोस लेवल पे ये नहीं कि हाँ मैं तो बहुत छोटी हूँ, मैं तो टाइनी हूँ, छोटी आत्मा हूँ, जस्ट प्रकाश का पुंज हूँ. Soul consciousness, my form of fullness. देही अभिमानी स्थिति माना कि मेरे अंदर सर्व प्राप्तियां हैं, मैं सर्व प्राप्ति स्वरूप आत्मा हूँ. Do I believe that I have a form which is full like God is full? क्या मैं ये जीवन में अनुभव करती हूँ कि जैसे परमात्मा संपूर्ण है, वैसे मैं आत्मा मुझ में भी वो सारे संपूर्ण गुण, संपूर्णता, पूर्ण मैं आत्मा हूँ? क्या मैं ये महसूस करती हूँ? I'm an angel. मैं एक फरिश्ता हूँ. I'm a direct descendant of God, Shiv Shakti, born through the breath of God. हाँ, क्या मैं ये महसूस करती हूँ कि मैं परमात्मा की वंशज हूँ, मैं शिव वंशी हूँ, मैं शिव शक्ति हूँ, शिव ने मुझे अपने आप बनाया है, जैसे कि अपना अस्तित्व मुझे दे दिया है. No parents, God. कोई भी माता पिता परमात्मा जैसे नहीं हो सकते. I am like my father, a bestower, a light for the whole world. मैं अपने परमात्मा पिता की तरह विश्व कल्याणकारी हूँ और सारी दुनिया में अपना प्रकाश फैलाने वाली हूँ. मैं वो लाइट हूँ जो सारी दुनिया में प्रकाश फैलाता है. So I'm seeing that I will not be able to see another with this kind of vision of their goodness, their fullness, more than I've been able to start seeing that in myself. So I have to start seeing that in myself. मैं कभी भी दूसरों को उस दृष्टि से नहीं देख पाऊंगी कि जिस जो संपूर्णता मुझ में परमात्मा ने भरी है, जब तक मैं अपने आप को उस स्वरूप में नहीं देखूंगी जिस स्वरूप में परमात्मा मुझे देखता है, मैं विश्व को उस स्वरूप में देख नहीं पाऊंगी. इसलिए मुझे अपने आप को पहले ऐसा देखना है. Second aspect of ज्ञान that I'm working with is you could say purity. दूसरी बात जिसके ऊपर मैं अभी अभ्यास कर रही हूँ वो है पवित्रता. Because you know what is purity? Another word for purity, truth. पवित्रता क्या है? पवित्रता अगर दूसरे शब्दों में कहे तो है सत्यता. So how do we work on these? How do we cultivate them? How do we know we're progressing? कैसे हमें समझ में आए, कैसे हम अपने आप को महसूस कर पाए कि हमारे में पवित्रता है और वो पवित्रता हमारे में बढ़ रही है, हमें कैसे पता चले? They are very big concepts. Both of them are made up of so many virtues, so many aspects of knowledge. पवित्रता और सत्यता कई मूल्यों से, कई गुणों से बने हुए हैं और ज्ञान में उसका बहुत विस्तार है. So I have discovered a very simple and very practical tool, which is definitely enabling me to stay more and more pure and more true. तो मैंने इस बात का की शोध की है जो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही प्रैक्टिकल है, जो मुझे मदद करती है कि मैं ज्यादा से ज्यादा पवित्र रह पाऊं और ज्यादा से ज्यादा सत्यता के साथ टिक पाऊं. Very simple. बहुत ही आसान. Positivity. और वो है सकारात्मकता. In a flash, you can see if you're positive or not.
एक सेकंड में एक एक हवा के झोंका, जैसे उनका जो एनालॉजी है उसे हम कहते हैं, एक हवा के झोंके की तरह हमें पता चल जाता है कि हम पॉजिटिव है, हम सकारात्मक है या नहीं है, वो एक सेकंड में पता चलता है. एंड ऑल्सो इफ यू आर नॉट, वी हैव एवरीथिंग, ज्ञान, गॉड, टू पुट आवरसेल्फ इनटू द पॉजिटिव इन अ सेकंड. और हमारे पास जो चाहिए कि हमें सकारात्मक जीवन जीना है, तो उसके लिए हमारे पास सब कुछ है, ज्ञान है, परमात्मा है, सब कुछ है जो आपको एक सेकंड में सकारात्मक बना सकता है. If I'm honest, there is no reason, none, not to be constructive and positive. अगर हमारे में ऑनेस्टी है तो कोई कारण नहीं बन सकता है कि आप सकारात्मक जीवन न जी पाए. राइट राइट. एंड आई थिंक आई वाज द वर्ल्ड्स मोस्ट क्रिटिसाइजिंग पर्सन. मैं और मुझे लगता है कि मैं दुनिया की सबसे बड़ी आलोचना करने वाली व्यक्ति थी. इट गोस टुगेदर विद द एरोगेंस ऑफ द इंटेलेक्ट. क्योंकि मुझे अपने बुद्धि का बहुत अभिमान था, तो मैं दूसरों को क्रिटिसाइज करती थी. I was the world's most negative person. मैं दुनिया की सबसे ज्यादा नकारात्मक वृत्ति वाली व्यक्ति थी. So I really, when I noticed this, you know, God is 1000% positive and constructive always. तो मैंने ये जब देखा कि मैंने ये महसूस किया कि परमात्मा जो है वो हजारों टाइम्स, हजार बार जो है वो सकारात्मक है और वो निर्माणात्मक है. निर्माणात्मक माना रचनात्मक है, क्रिएटिव है. So I started training myself to stay on the track of positivity. मैंने अपने आप को फिर सिर्फ सकारात्मक जीवन का जो जरिया है उसके अंदर ढालना शुरू किया. And really, I was such a negative kind of person that I really worked with the basics. और मैं सचमुच में इतनी नेगेटिव नकारात्मक वृत्ति वाली व्यक्ति थी कि मुझे बहुत ही जैसे कि बेसिक से मुझे शुरू करना पड़ा अपने आप को सुधारने के लिए. I trained myself. Every hour, I had to notice at least 10 things to appreciate or to be grateful for. मैंने अपने आप को ये तालीम दी कि सारे घंटे में मैं अपने आसपास 10 चीजों को देखूं और उस 10 चीजों को मैं उसकी मैं सराहना करूं, उसे मैं appreciate करूं. Oh, what nice curtains! Oh, what a beautiful flower! Oh, you've pulled back your hair so nicely. The most basic thing. But training myself, and it was hard in the beginning because I was used to seeing what was wrong and correcting it. तो मैंने अपने आप को जैसे कि छोटी से छोटी बात को सीधी सी बात, जैसे कि वाओ ये पर्दे बहुत अच्छे हैं, ये फूल बहुत अच्छे हैं, अरे वाह तुमने अपने बाल बहुत अच्छे बनाए हैं, क्योंकि पहले पहले मेरे लिए बहुत ही मुश्किल होता था क्योंकि मेरा संस्कार था कि हर बातों के अंदर नेगेटिव बात को देखना, खामियों को देखना, त्रुटियों को देखना और उसे फिक्स करना और उसे सुधारना. तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं बस हमेशा लोगों की त्रुटियां देखती थी और सुधारती रहती थी. तो पहले मेरे लिए ये मुश्किल था कि हर चीज के अंदर मैं अच्छाइयों को देखूं और उसे अप्रिशिएट करूं. And it's really, really an important training because now I can say I feel much more comfortable on the track of positivity and construction. It feels very good. And when I fall off that track, immediately it does not feel comfortable and I can get myself back on track very quickly. So ye baat ne mujhe meri zindagi ko aasan banaya hai kyunki jab main is raste par chalti hu ki jahan pe main sabki sarahana karti hu, sabke andar achhaiyan dekhti hu, to main apne aap ko khush mehsoos karti hu, light mehsoos karti hu. Lekin agar main is raste se bhatak jati hu तो मेरी बुद्धि जो है वो वापस नेगेटिव की साइकिल भी चली जाती है. Now
it's such a beautiful life when you walk around and you interact with people and you're on the positivity track. It makes everything beautiful and easy and light. तो अभी ये जिंदगी इतनी सुंदर हो गई है कि जब आप दूसरों के आसपास लोगों के आसपास रहते हैं, उनकी सुंदरता को देखते हैं, उनकी अच्छाइयों को देखते हैं, तो जिंदगी खुशहाल हो जाती है, लाइट हो जाती है, सकारात्मक हो जाती है और ये बहुत अच्छा महसूस होता है. And then finally, I would say faith. Sorry, sister, I didn't get you. Fourth faith. Aspect that I see I'm working with a lot and there's a lot of attainment is this faith. और जो चौथी बात है जिसके अंदर मैं बहुत ही अटेंशन दे रही हूँ और वो है विश्वास. So there's faith in everything, right? So many different things we need to have faith in. And Baba has said it's faith which will bring victory. Yeah. तो कहते हैं कि हम कि जब हम जिंदगी जीते हैं तो हर बात के अंदर हमें विश्वास होना जरूरी है. तो परमात्मा भी कहते हैं कि अगर विश्वास है तो विश्वास में विजय समाई हुई है. So there's faith in myself, for example, that I am good. Okay. तो इनका मतलब है faith माना निश्चय. तो faith माना निश्चय, अपने आप में निश्चय कि मैं बहुत बहुत अच्छी हूँ, अपने में निश्चय. There's faith in the drama that every single scene that comes in front of me is for my goodness to get stronger. और दूसरा निश्चय जो है वो ड्रामा में निश्चय, और जो भी परिस्थिति मेरे सामने आती है वो मेरे लिए कल्याणकारी है और उस परिस्थिति में से मेरे में से कुछ अच्छाइयां जो है वो उभर के आएगी. That we have these tests and we need these tests. और ये जो भी हमारे सामने टेस्ट आती है, टेस्ट पेपर आती है, वो उसकी हमें जरूरत है और ये हमारे लिए कल्याणकारी है. And even here's something that I've learned most recently, which has been most helpful to me. और अभी अभी मैंने बहुत बहुत इंटरेस्टिंग बात सीखी है और जिसका मुझे बहुत फायदा हुआ है. Because the truth is that our natures are very sweet. Baba is telling us again and again, be sweet. But what I've recognized is that sweetness doesn't mean instead of being clear. तो परमात्मा कहते हैं कि हम सभी बाबा के बच्चे जो है वो बहुत मीठे हैं. तो मीठापन जो है वो हमारा निजी गुण है, लेकिन मीठापन होना माना उसका अर्थ ये नहीं है कि हमारे में क्लैरिटी ना हो. सिस्टर शैरन, कैन यू रिपीट द लास्ट सेंटेंस? आई वांट टू मेक श्योर दैट स्वीटनेस इज नॉट टू रिप्लेस बीइंग क्लियर. ओके, राइट. तो स्वीटनेस का मतलब ये नहीं है कि हमारे में क्लैरिटी नहीं हो, मतलब स्वीटनेस हो लेकिन अगर क्लैरिटी नहीं हो तो उसको हम रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, उसका उसके अंदर बांध लाइक या रिप्लेस नहीं कर सकते. बिकॉज़ समटाइम्स वी हैव टू से थिंग्स, समटाइम्स वी हैव टू टेक अ स्टैंड. राइट. उनका कहने का भाव ये है कि जब हम कहते हैं ना कि बाबा के बच्चे मीठे हैं, हमें मीठा बनना है, लेकिन मीठा बनना माना कि हमें जो हम महसूस करते हैं वो हमें क्लैरिटी होनी चाहिए कि उस क्लैरिटी से हम बता भी पाए. और अगर हम मानते हैं कि ये सच्चाई है तो हम उसके लिए खड़े हो सके. उसका मतलब ये नहीं है कि स्वीट है तो मैं जो मानती हूँ उसके लिए मैं खड़ी नहीं हो सकती हूँ. मतलब क्लैरिटी से बताना है जो हम बिलीव कर. Look at Baba. बाबा को देखो. He's very clear. बाबा बहुत क्लियर है. And sometimes look at the things he says. और देखो बाबा कभी कभी कैसी बातें कहता है. Same for Dadi Janki. Look at the things he sometimes says. दादी जानकी भी के भी अगर क्लासेस आप देखो तो दादी जानकी को देखो वो कैसे कहती है. But we never mind. पर हमें उससे कुछ बुरा नहीं लगता है. हमें उसका या हमें वो बुरा नहीं लगता है जब वो हमें क्लैरिटी से बताते हैं तो. Because there's sweetness together with that clear clarity. क्योंकि जैसे उनके मिठास के साथ साथ उनके जो विचार है
उनके विचार भी बहुत क्लियर हैं. Sometimes we're afraid to be clear because we feel we won't be sweet. तो कभी कभी हम डर जाते हैं कि अगर मैं कोई भी बात जो मानती हूँ अगर उसको क्लैरिटी से बताऊंगी तो मेरे में मेरी मिठास जो है वो चली जाएगी. So I realized two things about this. तो मैंने दो बातों का रियलाइजेशन किया है. If in the name of taking a stand, in the name of being clear, if I lose my peace, if I lose my happiness, if I lose my feeling of belonging and connectedness to this person, then something's wrong. Very deep. So, बहन ने कहा कि अगर है ना कई बार ऐसे होता है उनका कहने का भाव कि कई बार ऐसी बातें होती है जिसमें हम एग्री नहीं होते हैं तो उसके लिए जब हम खड़े होते हैं और वो जब किसी बात के लिए हम अपनी पॉइंट को जब हम प्रेजेंट करते हैं और उस समय अगर मैं अपनी शांति खोती हूँ मैं अपना सुकून खोती हूँ मैं अपनी खुशी खो देती हूँ और वो खो देती हूँ कि मैं जो सामने वाली निमित्त आत्माएं जो है उनके साथ का जो मेरा अपनापन जो है अगर वो खो जाता है देन इफ दैट हैपेंस देन या इट मींस वन ऑफ टू थिंग्स. उसका मतलब दो में से एक बात. ईदर व्हाट आई एम स्टैंडिंग फॉर इज नॉट रियली अ ट्रूथ. दो में से एक बात है अगर ये होता है मेरे अंदर क्या महसूस होता है. अगर मेरे अंदर मुझे पीस नहीं फील होता है प्यार नहीं फील होता है अपनापन नहीं फील होता है मतलब जिस बात को मैं लेकर खड़ी हुई हूँ जो बात मैं प्रेजेंट कर रही हूँ वो सच्ची नहीं है उसके अंदर सत्यता नहीं है. What I'm trying to be clear about is not really a truth. जो मैं बात क्लियरली कहती हूँ उसके अंदर वास्तव में कोई सत्यता नहीं है. Or, yeah, it is a truth, but I don't have enough faith in that truth. But you don't have enough faith in that truth. Faith. Okay. मतलब मैं जो या ये भी हो सकता है कि जो मैं कह रही हूँ उसके अंदर सत्यता है लेकिन जो मैं सत्यता से कह रही हूँ उस सत्यता के अंदर मुझे अपने में निश्चय नहीं है. I'll give an example so it's clear. तो मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ तो आपको समझ में आएगा. Some souls in the yagya believe that the system Baba has, sacred order, hierarchy, it's old system and it should be a flat system, no hierarchy. Some souls believe that. तो यज्ञ के अंदर जो बाबा की सिस्टम है, बाबा की सिस्टम क्या है? कि जैसे कि बड़े हैं सीनियर है उसके बाद जूनियर है उसके बाद जूनियर है तो हेरा की सिस्टम है राइट. बड़ो उसके नीचे उसके नीचे उसके नीचे. तो वो समझते हैं कि इस प्रकार की सिस्टम जो यज्ञ में है वो नहीं होनी चाहिए. अभी समय बदल चुका है. जो भगवान ने ये सिस्टम बताई है वो अभी बदल के फ्लैट सिस्टम होनी चाहिए माना सब इक्वल है. Baba's system is Baba's system. It's not an old-fashioned system. We're not going to change the system. So I need to take a stand. तो जब इस प्रकार की सिस्टम है तो ये कोई पुरानी सिस्टम है पुराना तरीका है इस तरह से ये सोचकर बाबा की सिस्टम जो है वो बाबा ने बनाई हुई सिस्टम है और बाबा की सिस्टम के लिए अगर कोई ऐसा कहता है कि हमें फ्लैश सिस्टम कर देनी चाहिए तो मुझे उसके लिए खड़ा होना है मुझे वो बात को प्रेजेंट करना है. In the name of sweetness, I can't say, oh, really? Oh, okay, let's do it that way. No. और वो मिठास के बारे में बात करके हाँ हमें तो मीठे बच्चे बनना है हमें तो जो है वो मान लेना है वो कह के हमें ये नहीं एक्सेप्ट कर लेना है. हाँ हाँ आपको ये चाहिए कि चलो आज हम फ्लैट सिस्टम बना देते हैं चलो ठीक है हम फ्लैट सिस्टम बना देते हैं. No, I have to be clear. But if in being clear, I lose my peace, I lose my happiness, I lose that sense of belonging, it means one of two things.
लेकिन मुझे इस बात को प्रेजेंट करना है, लेकिन इस बात को का स्टैंड लेने के लिए, इस बात को प्रेजेंट करने के लिए अगर मैं अपनी शांति खोती हूँ, अपनी खुशी खोती हूँ, वो अपनापन खो देती हूँ, माना दो बातों में से वो एक बात. Either it means that what I'm being clear about isn't really the truth about the system. Maybe it's actually I'm concerned about my own role, my own position, and I'm just trying to protect my own role. तो दो में से एक बात की जो बात मैं समझती हूँ, ये जो बात के लिए मैं स्टैंड ले रही हूँ, उसके अंदर या तो कोई सत्यता नहीं है. और सत्यता इसलिए नहीं है क्योंकि मैं उस सिस्टम को बनाए रखना चाहती हूँ, जो हायरार्की सिस्टम है ना, बॉस, उसके बाद मैनेजर, वो जो सिस्टम होती है ना, उनकी बात है. तो इस तरह से मैं वो सिस्टम को इसलिए बनाए रखना चाहती हूँ क्योंकि मुझे अपने रोल की चिंता है कि मेरा क्या होगा अगर मैं सीनियर हूँ, अगर फ्लैट सिस्टम हो जाएगी तो मेरा क्या होगा. So I think I'm taking a stand for the system, but that's not really true. I'm taking a stand for my own ego. Right. मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसके जब मैं इस बात का जब प्रपोजल आता है और मैं कहती हूँ कि मैं इस सिस्टम से एग्री नहीं हूँ, मैं मानती नहीं हूँ, एक्चुअली मैं वो सिस्टम को प्रोटेक्ट नहीं कर रही हूँ, मैं अपने ईगो को और अपने रोल जो है उसे प्रोटेक्ट कर रही हूँ. Or yeah. I'm standing for the system. I am being clear about the system. But I need to have more faith that if it's Baba's system and that is the truth, then there's nothing that can shake it. There's nothing that can take it down. और या तो दूसरी बात ये है कि अगर मुझे सचमुच बाबा के यज्ञ की सिस्टम में विश्वास है और अगर वो परमात्मा की सिस्टम है तो दुनिया की कोई ताकत भी उस सिस्टम को हिला नहीं सकेगी. और उस विश्वास के साथ मुझे स्टैंड लेना है और सत्यता को प्रेजेंट करना है. निश्चय, निश्चय. With faith, there can never be an excuse or a reason to lose my peace, lose my happiness, and lose this experience of our connectedness. तो जब निश्चय की बात होती है तो निश्चय के सामने फिर किसी भी प्रकार के कारण कारण की बात ही नहीं होती है, एक्सक्यूजेस की बात नहीं होती है, क्योंकि अगर जहाँ पे निश्चय है वहाँ पे शांति की महसूसता होती है, खुशी की महसूसता होती है और हमें बिलोंगिंगनेस माना अपनेपन की महसूसता होती है. सो ऑनेस्टी, ऑनेस्टी माना सचमुच जो है हमें वफादारी बाबा के यज्ञ के साथ. And faith. और निश्चय. If it's the truth, I don't have to prove it. अगर वो सत्य है तो वो सत्य को मुझे की सबूती देने के लिए जरूरत नहीं है, उसका सबूत देने की जरूरत नहीं है. I don't have to defend it. मुझे उसके लिए किसी से लड़ने की जरूरत नहीं है. I just have to stand for it. सिर्फ मुझे उसके लिए खड़ा रहना है. Be very clear that this is where I stand. और अपने लिए मैं क्या करती हूँ उसकी क्लैरिटी मेरे में होनी चाहिए कि मैं इस आज इस प्रिंसिपल के लिए, इस मत के लिए मैं खड़ी हूँ, तो उसकी क्लैरिटी मुझे अपने में होनी चाहिए. ओम शांति. ओम शांति. थैंक यू सिस्टर. Wonderful experience you shared today. You took us to the very deep of the ocean of this godly knowledge, and what a great churning power you have. Really, you are much more than that I have heard from around the world. You, okay, from Vedanta Ben, from Shanti Krishna Bhai, from Madhuban, and so many. I have heard a lot about you, so I was waiting for this moment. And it's really great experience from your side. But sister, please let me know who was that brother who opened the door when you visited center first time. You didn't mention his name. Yeah, this was Brother Mark from France, and he was my teacher. I don't know if you know him. He actually lived then in India for about 10 years. He became a coach and was very popular in India professionally. Very beautiful soul.
He left the body about 5 years ago. तो ये जो बहन जो ये जब बहन जब मिनेश भाई ने ये पूछा कि ये बहन आपने जब पहली बार सेंटर पे गए जिस बहन ने आपको कोर्स कराया वो भाई कौन थे तो बहन कहती है उनका नाम ब्रदर मार्क है और वो भारत के अंदर बहुत बहुत बड़े कोच थे और उन्होंने 5 साल पहले जो है वो शरीर छोड़ दिया और वो फ्रांस से थे Actually, sister, I was planning to invite him, but you didn't. I thought I will surely invite him to share his experience because he was your instrument teacher, but okay, no chance. Okay, sister, please let me know, did you believe in Bible? No, my parents are Jewish, and so we were not raised with the Bible. The Bible is Christianity, Catholic. So, बहन भाई पूछते हैं कि आपने बाइबल पढ़ी है तो बहन कहते हैं कि मेरे माता पिता जो थे वो यहूदी थे Jewish थे तो जो Jewish होते हैं वो बाइबल नहीं पढ़ते हैं बाइबल जो है वो क्रिश्चियन पढ़ते हैं Okay, great. Sister, you didn't explain anything about Israel, something about Israel and anything about Israel DK family. So please share something about Israel and DK family of Israel. Sure. In Israel, or in the Jewish tradition, they believe that God is a point of light. And She said, these people have their own religion. Don't, you know, give them lesson on soul, give them lesson on karma. You know, not too much of anything else. Give them positive thinking, give them the different courses, but be careful, they have their own religion. तो जब दादी जानकी ने मुझे इजराइल में भेजा तो दादी जानकी ने मुझे ये कह के भेजा था कि ये जो वहाँ की जो आत्माएं है ना तो उसका अपना धर्म है तो इनको है ना ज्यादा धर्मों के बारे में ये बाबा के बारे में ज्यादा नहीं बताना उनको आत्मा के बारे में बताओ ड्रामा के बारे में बताओ सकारात्मक लिविंग के बारे में बताओ कि पॉजिटिव लिविंग कैसे होती है लेकिन ज्यादा ये उससे ज्यादा परमात्मा का ज्ञान देने की कोशिश नहीं करना सो व्हेन आई फर्स्ट केम आई जस्ट गेव पॉजिटिव थिंकिंग कोर्सेस स्ट्रेस कोर्सेस यू नो थिंग्स लाइक दैट बट मोर एंड मोर पीपल केप्ट सेइंग टू मी सिस्टर वेयर डू यू नो दिस फ्रॉम वेयर डज इट कम फ्रॉम एंड देन यू नो वी हैव लाइक 80 ब्राह्मण्स इन दिस कंट्री इट्स अ वेरी वेरी स्मॉल कंट्री So we were all so surprised to see that there were so many Brahmins. I didn't have to do anything. I just gave the course and they popped up like flowers. So जब मैं ये सब सकारात्मक लिविंग स्ट्रेस मैनेजमेंट ऐसे जब कोर्सेज देती थी तो वो आत्माएं जो आती थी वो पूछती थी कि आपको ये सब ज्ञान कहाँ से मिलता है तो वो जब ज्ञान के बारे में पूछने लगे तो आपको पता है कि ये इसराइल जो है वो बहुत ही छोटा देश है और इस देश के अंदर 80 ब्राह्मिन्स है 80 ब्राह्मण है और ये जब ब्राह्मण आत्माएं बनी है मैंने कुछ नहीं किया बस मैंने तो उन्हें कोर्स कराया और यहाँ वहां से वो निकलने लगे In the United States, sister will know we have to work so hard for somebody to remember that they are an old soul, a BK. And here, nothing. It's like immediate. तो यहाँ क्योंकि अमेरिका के अंदर किसी को ज्ञान समझाना और उस आत्मा को ये महसूस कराना कि मैं बहुत ही पुरानी आत्मा हूँ मैंने बहुत जन्म लिए हैं ये अमेरिका में किस बात को समझाना बहुत मुश्किल है और वो बहन कह रही है आपको तो पता है कि अमेरिका के अंदर तो ऐसा होता है लेकिन यहाँ पर हमने तो बस ये कोर्स कराया और ब्राह्मण ऐसे ही निकल पड़े Very loving to God, very loving to God. And in the population here, so many open and still seeking. तो ये जो इजरायली लोग होते हैं वो अरबी लोग जैसे होते हैं उनको परमात्मा के लिए बहुत प्यार होता है
तो उनका ये जो प्यार की जो भावना है ना, तो वो बहुत ही और आज की जो जनरेशन है वो ओपन माइंडेड है, राइट? टुडेज जनरेशन इज देयर ओपन माइंडेड, सो दे आर रेडी टू लिसन टू द अदर एस्पेक्ट, राइट? तो यहाँ पर जो आत्माएं हैं वो बहुत ओपन माइंडेड है, तो वो अभी भगवान के बारे में, ये सब ज्ञान के बारे में ओपनली सुनने के लिए तैयार है. And very, very family oriented. I never saw such a love for family outside of India as I see here in this country. तो इज़राइल की जो संस्कृति है उसके अंदर जैसे भारत की संस्कृति है, जैसे हमारे अंदर परिवार की भावना होती है, तो वैसी ही भावना भारत के अलावा मैंने सिर्फ इज़राइल में देखी है, और पारिवारिक प्यार की भावना और किसी देश में मैंने नहीं देखी जितनी इज़राइल में देखी. Very, very loving people, actually. बहुत बहुत प्यारे लोग हैं यहाँ पर. You know, the flower, the national flower is a sabre. Sabra. यहाँ का जो राष्ट्रीय फूल है वो है sabra. Sabra? Yeah, it's a cactus. Oh, it's a cactus. So cactus का फ्लावर है और वो जो है वो यहाँ का राष्ट्रीय फ्लावर है, फूल है. Cactus is very prickly on the outside. Right. Cactus जो होता है वो बाहर से कितना कड़क होता है और मतलब दिखने में सुंदर नहीं होता है. And Israelis are very prickly on the outside. They're very tough. तो ये जो है, ये जो cactus जो होता है, वो बाहर से कितना tough होता है. But this cactus, the sabre, is prickly on the outside, and inside it's very sweet. It's very sweet fruit. It's a fruit or a flower, sister? It's a fruit. It's a cactus fruit. Yeah. वो जो ये जो फल की बात कर रही है वो बाहर से जो है वो कांटे वाला होता है, लेकिन जब आप उसको अंदर से देखते हैं तो अंदर से वो बहुत ही मीठा और बहुत ही स्वादिष्ट होता है. This is really so sweet inside, so family, so loving to God. तो जैसे जैसे कैक्टस बाहर से कितना कड़क होता है लेकिन अंदर से कितना स्वीट होता है, तो वैसा ही है कि ये देश भी जो है वो बाहर से कितना भी कड़क दिखे लेकिन अंदर से बहुत ही स्वीट है और परमात्मा प्रेमी है. And very smart, very smart. और यहाँ के लोग बहुत स्मार्ट है. I think military training is mandatory there, am I right? Boys and girls. Yeah. बहनों को और भाई दोनों को मिलिट्री ट्रेनिंग लेना बहुत आवश्यक है. You know, Israel is the size of your little fingernail. You know, that's the size, and yet it's in the newspapers every day. Right. क्योंकि कहते हैं कि इज़राइल जो है ना, उस देश की जो साइज है वो जैसे कि हमारे नाखून के जितनी साइज का है, लेकिन फिर भी इतना छोटा देश होते हुए भी रोज न्यूज़पेपर में इज़राइल का नाम होता है. It's a power, huh? They're very powerful. They're powerful, yeah. Okay. Okay, sister, once upon a time, I was member of Lions Club here in India, and there was a team from Israel, from Lions Club Israel. So they inform us there is an ocean in Israel, which has too much salt. One can sleep on that salt. Yeah. Is it true? Yeah. Very salty ocean. Okay, I'm not hearing you very well. Are you talking about the sea, the Dead Sea? Dead Sea. Yes, it's true. All the seniors, all the visitors who come here, we bring them there and they all take pictures. They get in the water and they read a newspaper. Yeah. You cannot sing. They don't sing? Oh, yeah, really? Yeah. वैशाली बहन देखो, आपने नॉर्थ पोल साउथ पोल का कर लिया लेकिन इजराइल के ये सॉल्ट वाले समुद्र नहीं देखा, अभी आपको जाना पड़ेगा. Yes, sister Sharon, we have a deal. I'll come to Israel now. You tempted me. And don't forget to ask me, okay? See, Vaishali Ben. We go together. Whenever you are planning. We go together. welcome. Okay, चलिए डॉक्टर साहब अभी पूरा करेंगे, आप भी दो बातें कहें. बहुत अच्छा विश्लेषण किया आपने आपका, और इतना अच्छी तरह सबको समझाया क्लियरली
कि कैसे आत्मा क्या है और आत्मा के अंदर कैसे हम परिवर्तन ला सकते हैं, पहले अपना परिवर्तन करना है, ये बातें, और भगवान को कैसे रियलाइज किया उसका अनुभव भी बहुत सुंदर बताया। बहुत बहुत अच्छी तरह से सूक्ष्म रीति से अपनी जांच कैसे की जाती है वो बताया, और हम सबको भी इस बात को अच्छी तरह फॉलो करके अपने अंदर ये धारणाएं लानी बहुत जरूरी है, और ऐसा होगा तभी ही तो हम सबको अच्छी तरह देख सकेंगे, सब अच्छा है ये महसूस आएगी, बाबा ड्रामा मैं और दुनिया सारी अच्छी अच्छी है ये पता पड़ जाएगा। तो ये बहुत अच्छी तरह इन्होंने एक्सप्लेन किया, इसलिए बहुत बहुत थैंक्स और धन्यवाद है आपको। गंभीरता भी बहुत है और परिवर्तन भी बहुत किया है, इसीलिए अभिनंदन अभिनंदन। बता दीजिए वैशाली बेन आप। So doctor is very pleased that you have been with the family, and he is very touched the introspection what you have done so far, and he said the way you have done the introspection, you the way you have worked on yourself, the way you have explained that how Baba touched you, Baba pulled you, what is the soul, what is the clarity of the soul, and the points which you explain, that honesty and clarity and faith, he said, and the way you said that everybody is good, I am good, world is good, and drama is good. So if everyone would follow and inculcate whatever you have been sharing with us, then it would be very, very easy to change this world. So he is saying that it's really wonderful. You have a sincerity, you have a maturity, and you have, it seems that you have worked a lot on yourself and you have improved a lot. So you are the soul who is working within and imbibing what you are saying. So he is very happy to be listening to you and sharing this with all of us. Sister, you must please tell Dada that I feel, listening to him, that I am being personally blessed by Baba. I do not forget who he is. He was raised by Baba. He was with Baba. This is a very huge fortune in the drama. And then it's my fortune to be in his presence. So I really thank him. I consider all these words like blessings for me. So he's बहन कहती है कि जो भी जैन भाई ने उनके जो शेयर किया और उनके लिए जो शब्द बोले, ये उनके लिए बहुत महत्व रखता है, क्योंकि उनको सुनना, उनके मुख से सुनना, माना जो आत्मा भगवान के साथ, बाबा के साथ, जिसने ब्रह्मा बाबा के साथ एक बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, उस आत्मा का मेरे लिए ये कहना जैसे मेरे लिए वो आशीर्वाद है। तो मैं भी बहुत बहुत आपकी कृतज्ञ हूँ, मैं भी आपकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरे लिए ये शब्द बोले, और ये जो है वो मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, और इट मीन्स अ लॉट टू मी। एंड आई वुड जस्ट फिनिश बाय सेइंग दिस, इफ यू सिस्टर और दादा एंड दीदी एंड ब्रदर मिनेश, इफ एनी ऑफ यू एवर सी मी इन मधुबन फॉर एग्जाम्पल, please come up to me, introduce yourself, and just remind me, you know, Zoom with Brother Minesh, and then I'll remember, because otherwise I'm very bad at faces and names, and I would love to remember you and say hello in person. Sure. बहन कहते हैं कि डॉक्टर साहब, चंपा बहन, मिनेश भाई, वैशाली बहन, अगर आप कभी भी मधुबन में मिले तो आप प्लीज मेरे सामने आना और कहना कि हम जूम पर मिले थे, तो वही मैं आपको पहचान पाऊंगी, वरना मैं है ना लोगों के चेहरे जल्दी याद नहीं रख पाती।
It was nice and pleased to meet you, sister. वैशाली बेन, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने इतना क्लियरली अच्छी तरह ट्रांसलेशन किया है, तो आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद है, और बीच बीच में ऐसे आते ही रहना और ये सहूलत देना हम सबको. थैंक यू सो मच मिनेश भाई, थैंक यू डॉक्टर साहब, थैंक यू. Keep inviting me for such wonderful service. It's a great service for Baba, and I am very grateful. Okay, chaliye, let's meet for 2 minutes and then we will finish this meeting. Okay, sister. Thank you for organizing this. Thank you. 2 minutes. Maybe sister, you can give drishti to all of us. Maybe I can see you. You can open your. I will do the gallery view. Ah, so now I see you all.